बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज माड़ी आसूची भीषण लघुचाप गरमरू मिल आश्वस्ति माड़ी आसूची बड़ लघुचाप मे द्वितीय सप्ताह कर चारखार जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल रे नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाते तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतो तबे आसिला बड़ खबर प्रचंड गरमरू मिलबा आश्वस्ति डहडह खरारू त्राही त्राही डाकिबो जनजीवन कालबैशाखी पर एवं माड़ी आसूची भीषण लघुचाप पर यह लघुचाप बात्यार रूप नेबार संभावना रही आज्ञा हाँ मे द्वितीय सप्ताह लघुचाप होबार संभावना रही लघुचाप नहीं आकलन करिछि ग्लोबल फोरकास्ट मे 11 रु 15 तारिख मध्य घूर्णिबल सृष्टि होबार संभावना रही तेज दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और आखपाख अंचल में सृष्टि हो घूर्णिबलय पर यह घनीभूत हो लघुचापर रूप नेबार संभावना रही अधिक घनीभूत हो साइक्लोन जेनेसिस रूप नेबार आशंका रही हेले एने भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षर कौन सूचना मिलना किंतु लघुचाप खबर शुणी साधारण लोकों मनरे टिके राह बसी कारण ए डहडह खरा को आउ सह्य करहेबुनी अवश्य संध्या बेलिया कालबैशाखी वर्षा किछि स्थान में आश्वस्ति आणुछि हेले अधिक क्षयक्षति करुछि आउ एबे लघुचाप ना शुणी लोके जेतिके खुशी होउछन्ते सेतिके भयभीत मध्य करुछन्ते कारण जदि एही लघुचाप बात्यार रूप निए तेबे परिस्थिति शोचनीय होई पारे तेबे देखा जाऊ एने पाणीपाग विभाग केबे सूचना देउछि तेबे जहाँकि बर्तमान खबर रही बंगोपसागर आसूची बात्या मे द्वितीय सप्ताह लघुचाप मे मास को बात्या भय अनेक थर मे मासरे बात्या हुई अनेक क्षयक्षति होता रेकर्ड नुआ अपडेट अनुଯାयी मे द्वितीय सप्ताह लघुचाप होगा नहीं संभावना रही लघुचाप नहीं ग्लोबल फोरकास्ट सिस्टम आकलन कर 11 रु 15 तारिख मध्य घूर्णिबल सृष्टि होगा नहीं संभावना रही दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और आखपाख अंचल में यह घूर्णिबल सृष्टि हो पर यह घनीभूत हो लघुचापर रूप नेबार संभावना रही यह सहित अधिक घनीभूत हो साइक्लोन जेनेसिस रूप नेबार आशंका करिछि पाणीपाग विभाग तेज मे 2026 बंगोपसागर एक घूर्णिबलर अर्थात घूर्णिझड़र विपद रही सांप्रतिक अपडेट अनुଯାयी बंगोपसागर एक निम्नचाप क्षेत्र गठन एक घूर्णिझड़र संभावना को संभव करें 2026 यार पूर्वानुमान एमडी 3 मे रु 7 मे मध्य उत्तर पश्चिम भारत और संलग्न केन्द्रीय भारत में झड़ होगा झड़ वर्षा होगा बिजुली और प्रबल बेगर पवन बहिब जहाँकि 40 रु 70 किलोमीटर घंटा प्रति होबार संभावना रही।